दोस्तों आप ज़्यादा से ज़्यादा कितना छींक सकते हैं? 1 घंटे, 2 घंटे, 10 दिन, 15 दिन। लेकिन क्या आप एक ऐसे व्यक्ति के बारे में जानते हैं जो लगभग 68 साल तक लगातार छींकता रहा? जी हाँ दोस्तों, ऐसे ही एक व्यक्ति का नाम है चार्ल्स ऑसबॉर्न, जो कि 1922 से लेकर 5 जून 1990 यानी कि 68 साल तक लगातार छींकते रहे। और इनका नाम है चार्ल्स ऑसबॉर्न और इनकी इस असाधारण उपलब्धि के लिए इनका नाम गिनीज वर्ल्ड ऑफ रिकॉर्ड्स में भी दर्ज है। तो क्या ये फैक्ट आपको पता था? अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर दें। वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक करें। ऐसे ही और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।